आया था हमारे पास आईफोन 11, उसे कर दिया हमने कन्वर्ट 15 प्रो में। देख सकते हैं आप प्रॉपर फिनिशिंग के साथ। बहुत से भाइयों के कमेंट होते हैं कि भैया फ्लैश लाइट जलती नहीं जलती इसकी, तो भाई फ्लैश लाइट वगैरह सब चीज वर्किंग रहती है। ये देखिए प्रॉपर ऑल वर्किंग फोन। तो भैया कहाँ से आए थे? कहाँ से? जिला आपने भैया आए थे हापुड़ से। भैया ने आईफोन 11 दिया था, हमने दिया भैया को 15 प्रो में से। भाई कैसा रहा एक्सपीरियंस? भाई किसी को कराना हो कन्वर्ट तो कॉन्टेक्ट करें। एक्स हो, XR हो, XS हो, कन्वर्ट हो जाएंगे। बाकी पेज को फॉलो करें।